हेलो गाइस, वेलकम बैक। आई होप आप सभी खैरियत से होंगे। तो आज के एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं कि आप किस तरह से अपनी एआई वीडियोस के लिए वॉइस ओवर को बिल्कुल ही फ्री में लाइफ टाइम अनलिमिटेड जनरेट करवा सकते हो। तो आज के टाइम पे जितने भी आपको एआई वॉइस जनरेटर देखने को मिलते होंगे, जैसे कि लेमन लैब हो गया या और भी कोई टेक्स्ट टू स्पीच जनरेटर है, तो वो सारे आपको पेड देखने को मिलते हैं या कोई ना कोई उनमें इशू आपको देखने को मिलते ही रहते हैं। तो आज की इस एपिसोड में हम यही जानने वाले हैं कि आप अपनी एआई वॉइस को किस तरह से मोनेटाइज करवा सकते हो, किस तरह से आप अपनी वॉइस ओवर को जनरेट करवा सकते हो, वो भी अनलिमिटेड लाइफ टाइम के लिए। उसके बाद जो है ना आपको एआई वॉइस ओवर में काफी ज्यादा साइलेंट पार्ट देखने को मिलते हैं, वो भी जो है ना मैं आपको एक ही क्लिक में रिमूव करना सिखाऊंगा कि आप साइलेंट पार्ट को किस तरह से बिल्कुल ही रिमूव कर सकते हैं और अपनी ऑडियो को एनहेंस कर सकते हैं। तो लेट्स गो, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली डू सब्सक्राइब एंड डू लाइक। तो एक प्रोफेशनल वॉइस ओवर जनरेट करवाने के लिए हमें इन 3 टूल्स की जरूरत पड़ने वाली है। सबसे पहले है हमारे पास चैट जीपीटी, जिससे जो है ना हम अपनी स्क्रिप्ट को जनरेट करवाएंगे। उसके बाद आता है हमारे पास फिल्मोरा, इससे हम अपनी वॉइस ओवर को जनरेट करवाएंगे। और थर्ड नंबर पे है गोल्ड वेव। तो ये जो गोल्ड वेव है ना, ये आपको प्ले स्टोर से इजीली मिल जाएगा, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। चैट जीपीटी भी आपको प्ले स्टोर से ही मिल जाएगा। और अगर आपको फिल्मोरा का मोड एप्लीकेशन चाहिए तो आपने कॉमेंट्स में मुझे बता देना है, मैं आपको जो है प्रोवाइड कर दूंगा। तो सबसे पहले जो है हम चैट जीपीटी को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ से जो है ना हमारा मेन काम है कि चैट जीपीटी से हमें स्टोरी जनरेट करवानी है। अगर आपके पास कोई स्टोरी है तो आप उसको कॉपी कर लें। मेरे पास यहाँ पे चैट जीपीटी पे एक स्टोरी मैंने जनरेट करवाई हुई है, तो सिंपल सा मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ से कॉपी करने के बाद सिंपल सा आपने फिल्मोरा को ओपन कर लेना है। फिल्मोरा को ओपन करने के बाद आपको सिंपल सा पहले ही न्यू प्रोजेक्ट को क्लिक कर लेना है। न्यू प्रोजेक्ट को क्लिक करने के बाद कोई भी यहाँ पे आपको एक फोटो जो है ना चूज कर लेना है। चूज करने के बाद नीचे जो है ना टेक्स्ट पे क्लिक करना है। सिंपल सा टेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऐड टेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे अपना जो भी स्क्रिप्ट है हमारा उसको हमने पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद हम यहाँ पे ओके कर देंगे। ओके करने के बाद नीचे जो है ना आपको टेक्स्ट टू स्पीच का ऑप्शन नजर आएगा, तो सिंपल सा टेक्स्ट टू स्पीच पे आपने क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे ये जो है ना आपके पास थोड़ी सी लोडिंग लेगा। उसके बाद आपको काफी सारी वॉइसेस यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। हर तरह का स्पीकर आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि मार्कस हो गया, स्कॉट हो गया, उसके बाद नील हो गया, एलेक्स हो गया, जितने भी ट्रेंडिंग जो है ना यहाँ पे स्पीकर हैं वो सारे स्पीकर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो काफी ज्यादा यहाँ पे आप नरेशन भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी न्यूज में काफी सारे स्पीकर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ट्रेंडिंग में जो है ना हमारे पास एक सबसे पहले एलेक्स का आता है, जो कि अभी 11 लैब्स ने रिमूव कर दिया। तो एलेक्स को हम चूज कर लेते हैं। चूज करने के बाद सिंपल सा आपने नीचे क्रिएट पे क्लिक कर देना है। क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो ये थोड़ी सी आपके पास लोडिंग लेगा और ये जो है ना आपका वॉइस ओवर आपको जनरेट करके दे देगा। काफी फास्ट जो है ना ये आपको वॉइस ओवर जनरेट करके दे देता है। तो हमारा जो है ना ऑलमोस्ट वॉइस ओवर क्रिएट होने वाला है। 80 पे हमारा वॉइस ओवर पहुंच चुका है। जैसे हमारा वॉइस ओवर कंप्लीट हो जाएगा ना, तो नेक्स्ट प्रोसेस हमारा होगा कि हमने अपने वॉइस ओवर से जितने भी साइलेंट पार्ट्स हैं वो सारे रिमूव करने पड़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ हमारे पास हमारा वॉइस ओवर बन के आ चुका है। सिंपल सा आपने इसको यहाँ से एक्सपोर्ट कर लेना है। तो 2 से 4 सेकंड्स के अंदर आपका जो है वॉइस ओवर जहाँ पे एक्सपोर्ट होके आ जाएगा। आपने होम पे क्लिक कर देना है। तो जहाँ तक हमारा पास काम हो गया, हमने अपनी स्क्रिप्ट भी जनरेट करवा ली थी, उसके बाद हमने अपना वॉइस ओवर भी जनरेट करवा लिया। तो अभी हमने क्या करना है, सिंपल सा हमने गोल्ड वेव को ओपन कर लेना है। तो ये आपको मिल जाएगा प्ले स्टोर से। सिंपल सा आपने जाके गोल्ड वेव लिखना है, गोल्ड वेव आपको मिल जाएगा। इसको आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जहाँ पे आपको इम्पोर्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और जहाँ पे जो आपने फिल्मोरा से अपनी वीडियो बनवाई थी उस वीडियो को आपने यहाँ पे इम्पोर्ट कर देना है। तो वीडियो को मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर देता हूँ। इंपोर्ट करने के बाद सबसे पहले जो है ना आपको यहाँ पे इफेक्ट का ऑप्शन मिलेगा। ऊपर इफेक्ट पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप नीचे आएंगे ना तो आपको मिलेगा इक्वलाइजर का ऑप्शन। तो इक्वलाइजर तो मैं आपको नहीं बताने वाला कि आपको किस तरह से इसकी एडजस्टमेंट करनी है, वो आपने खुद जो है इसकी पिच वगैरह देख के अपने हिसाब से सेट कर लेनी है। ठीक है, उसके बाद दोबारा से आपको यहाँ पे इफेक्ट पे क्लिक करना है। इफेक्ट पे क्लिक करने के बाद अब जो है हम इसका जो है ना साइलेंट पार्ट्स रिमूव करेंगे। उसके लिए आपको यहाँ पे साइलेंट रिडक्शन का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एलिमिनेट ऑल साइलेंसेस पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे ऊपर डन कर देना है। यहाँ पे आप डन करेंगे तो आपके जितने भी साइलेंस पार्ट्स हैं वो रिमूव हो जाएंगे। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे ऊपर जो है सेव पे क्लिक करना है। सेव पे क्लिक करने के बाद आपने अपनी फाइल को कोई भी नेम दे देना है इस तरह से, और नीचे जो है ना आपको इसको MP3 पे क्लिक करके यहाँ पे सेव कर लेना है। इसको आप यहाँ पे सेव करेंगे तो अभी ये जो है ना आपकी गैलरी में सेव नहीं होगा। तो उसके लिए आपको सिंपल सा नीचे साइड पे जो है ना ओपन का ऑप्शन नजर आएगा, ओपन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी आपने नंबरिंग की थी ना अपनी वॉइस की उसको आप सिंपल सा एक्सपोर्ट कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी वॉइस हमारे पास एक्सपोर्ट होकर आ चुकी है। अभी मैं आपको सुना भी देता हूँ।
दिन गांव के बच्चों ने मैदान में क्रिकेट खेलने की सोची, मगर उनके पास गेंद नहीं थी। सब बच्चे उदास हो गए। वहीं पास में एक किसान हल चला रहा था। उसने बच्चों को दुखी देखा तो अपनी जेब से एक पुरानी लेकिन मजबूत गेंद निकाली। तो आपने यहाँ पे देखा, आपको कोई भी मतलब कि यहाँ पे साइलेंट स्पॉट्स नहीं देखने को मिल रहे हैं और आपका वॉइस ओवर बिल्कुल एक प्रोफेशनल की तरह बन के आ चुका है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आपने मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना है। नेक्स्ट टॉपिक पे, नेक्स्ट वीडियो आपको कौन से टॉपिक पे चाहिए वो भी आपने मुझे कमेंट्स में बता देना है। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।